Hello guys, welcome to my new vlog. So guys, जैसा कि मैं आपन को प्रीवियस वीडियो रे कही थली 15 तारीख शुक्रवार दिन ब्लॉग टा बहुत लॉन्ग थिला जेन कॉलेज जइतली से दिन ब्लॉग टा तो हेथि लगी कि मैं सेता के तीनटा पार्ट रे डिवाइड करि छै। तो पहला पार्ट तो मैं आपन को संगे शेयर करली। आई होप आपन को से वीडियोटा भल लागिथिबा। आज मैं आपन को संगे ई ब्लॉग रे शेयर करबी सेकंड पार्ट। आई होप आज रो वीडियोटा भी आपन को समस्त को भल लागबा। सो गाइस के भी मोर चैनल रे नुआ आसी छन तो चैनल के लिए सब्सक्राइब कर देबे। आपन माने मोर YouTube फैमिली रे जॉइन हो जिवे। सो गाइस चलो आ देरी नहीं करी आज की सुंदर ब्लॉग टाके स्टार्ट करमा। और सरला क्लास होतला सरला के देखो पहुंचाड़ी बसी जाने एगा झुबी पड़ी छकी आयो मा करला एटा काम प्रिंसिपल लागे तो इसको फोन करला न बिचरी आमता के लेक्चर A few minutes later. इटा हमर मैडम आइन दे छ ऋतु मैडम हमर लागि इटा आइटा गुटे लुकाबार प्लानिंग रे अछन इटा गुटे नै जीवी कहू छ ना गा बुकेन के लिए देखो ए टुकेल बुकेन थैंक यू ऋतु दी लुकाबार टाटा पूजा पूजा त थोड़ा मोड़ा बात नहीं खाएगा कुछ हमें नहीं दिस बार गांजी ठीक है लगा ठीक है दोनों का खाएगा मला खाऊ जालमुड़ी के आमा जो इटली कुछ से या कल खाना का तेरे मैं नहीं खाएगा मैं तो वीडियो बना पा रही हूँ चलो कितने तक पूजा रेडी थी सोच लगवा अभी मैं नहीं खाए सुना तो मैं है ना डायरेक्ट खाई डांस प्रैक्टिस करना ऐसे डायरेक्ट नाचूं चलो रे बिना ही खाई सारा उधर कौन बाकी मैं मांगू मैं खाना क्या मारो ये सोच के ठोके मार के नहीं आ हम पापी ini gede di jimitan मुझे है ना नहीं का कल से नहीं हो अंडे खाए बार लगे हम जाने की पड़ कर लेते होंगे यहाँ पर के काजी रोटी जो है तो बात रोटी जो है जब आप को जोर तो देखा नहीं किसी बोल रहा है हां दे लो ये सुना बस ये बता से लो नहीं खाने वो यहाँ डिस्टे पे चलो ना क्या मुझे ऐसे खाएगा पानी लो ना बता दा इसको नहीं होला कहते तो मैं नहीं खाएगा पानी इसको नहीं होला नहीं खाए और किसको खाना है एक इन्होंने नेट नहीं आसे पूरे नहीं आए बाहर क्या कुछ होगा सो गाइस हमर खाना पीना सरला आ एखन कि टिके टिके इटा रील्स वीडियो बनौछु माने हजम करूछु तारपरे गुपचुप टिके खाई करे डायरेक्ट जिमु घर तो आज टिके लेट रे क्लास हला तो क्लास करी सालनो तारपरे जेते बेले टिके फ्री टाइम मिलला हेते बेले इटा कि
रील्स वीडियो बनाऊँ आउ सांग साथी एखन कि फाइनल ईयर है तो लास्ट ईयर है जेहेतु तो टिके एंजॉय करूँ कॉलेज लाइफ। A few moments later. पहला कि वर्षा होता बहुत जोरदार वर्षा से कोई दिवला आज देखो केन्ता खरा दूसरी पूरा चढ़चढ़िया खरा टाइम भी हो गला न क्लास सरला रील्स बनाऊन क्लास सारूँ आ तो मुझे वीडियो रेकर्ड कर सेयार करवा लगी और इनू डायरेक्ट गाँव जब टाइम हो मुझे डायरेक्ट जी तो आगे हो देखमा खाना पीना भी यहाँ बहुत पड़ला ना सकाल खाई आसती डायरेक्ट खाली कि रास्ता भी पड़ी कि जहाँ मोर माँ जी का पोहा बने चूड़ा उपमा आगे बने तो मुझे खाई आसती तो देखो आगे काण खाबार पीवा जो भोग करला ना रवीना बिजली के गुलगुला करते लेनो मते देखी Hola,
few minutes later. फाइनली बनीगला केते कष्ट करी राखसी आपण माने आइडा माने डांस माने डांस करबे आ खानिका साथी होई कराना टाइम का खाना में खाई जिम खर माने डांस No. A few moments later. सो गाइस केड़े कष्ट मष्टे आम रिल्स वीडियो बनी सारनु किछिटा फोटो क्लिक करलु आउ एखनिटा आम गुपचुप खाबार के जिमु काजे टाइम भी गला ना तो भोग भी करूची समस्त को आउ ई जगहटा टिके खाली खाली अच्छे अलग टाइम रे कि इने सब छुआ माने तिसन बट एखन टाइमिंग चेंज हो जाइए तो 9 ରୁ 12 बजे तक क्लास आसी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर माने पलासन तापर आमर क्लास स्टार्ट आसी लास्ट रे तो हेति लगी टिके खाली खाली कंस्ट्रक्शन काम चली छी आमर कॉलेज रे जंदा कि मैं आपन मान को कहली सेति लगी टिके कादुओ ना गुडे कोई गिरा पर पेट फुटी में जली गला न पूरा सफरी पूरा दुकान काफी खाइबो एखन नामे खाइबो खाई एई छुटी के भीड़ अछन देखि देखुन पचाड़ा देखी पार्थ पेड़ा 3-4 जन के खाउ छन तो तांकर साथ खाली टिके भनी लागे तो हमें संग संग खाली टिके भल लागसी आउ देखले वीडियो में खाई सारो तापरे हमें खाइबो हां इटा डेली वाला आइडेंटिटी कार्ड अब इटा नी सॉरी वीडियो काटो चलो कह इटा डेली वाला आइडेंटिटी कार्ड अब इटा बिस्ती माने सब दिन आइसन बट दिने 2 दिन छुट्टी अब इटा आइसन हेंता मजा रे आउ इटा भी अछि बोल दिकु जोगा आउ इटा आइसन छी हेंता हफ्ते रे 3-4 था हेंता किछि आइसन सोगा खाली हैला चलो अब ये आइडेंटिटी कार्ड ता केबे नि आसो हफ्ते रे आयो मां नी तो दिन से तुम्हारा बस बच्चे बच्चे की तो मैं दिन के छोटा वीडियो ते पुने तो झालमुड़ी बनाओ नहीं है ना हाथी बना ले वैसे खाए नहीं खाऊंगा हाय कोना कर छटा हाय काना करू छु तुमके हमें लिंक ता दे दे मुटे देखी पकाबो ए बाबा सुनाई दे तो पूरा किचड़ ठीक है गोलवा के हो देखो ना मर्जी रहा ना मर्जी हाल की खाना में खाइमु खाबो के लिए सब तेरा पार्टी है फ्री 500 टका निक रही छे आ दुई जने देखो एकला एंता बेवो पाछ दुई जने के बाद का राखी आयो रे मां दुई जने एकला फोटो हेछन आ दुई जने खाइबाली पूरा केता हेछन देखु छ तो दोना दोनी न से दुई दुआ पूरा पका लेगा आ दुई लुकी खाली से सेल्फी हो जो ही पर थे हमें देखो केंता देखो पूरा मोरची देखो पूरा खाइसु पूरा बुढ़े ए बाबा हंता काटी छ राम ये तो मैं ठगी दस तिला को हम क्लास करछि मोची वाला खाना दुईटा जगनी हाफ नी गडा उते दुईटा हाफर संग
तुम्हें पहला खाओ गो पहला वीडियो थी पहला गोटे आस तू दीटा गोटे एक्स्ट्रा करती सो गाइस सतके टाइम देखुरी जे मोर वीडियोटा देखले सेति लागि थैंक यू सो मच। वीडियो जदि आपन मन को भल लागला लाइक करबे शेयर करबे और कमेंट करबा नहीं भूलबे। गाइस चलो आज री वीडियोटा यही शेष करमा देखा हम गोटे नुआ सुंदर ब्लॉग रे माने पार्ट 3 रे तब तक लगी टाटा।